वेलकम गाइस, हाउ आर यू? आई होप विल बी फाइन। मैं भी ठीक हूँ गाइस। ये देखिए अभी तो बारिश हुई है। देखिए मैं आपको दिखाती हूँ। ये सारे फ्रेश पीस हैं, मतलब कि पौधे जो हैं वो फ्रेश हो गए हैं सारे। ये देखिए ये मुर्गियाँ वगैरह भी फ्रेश हो गई हैं। मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए गाइस, ये सारे फ्रेश होके फिर यहाँ पर बारिश के बाद सारे फ्रेश होके हैं, सारे फ्रेश हैं। ये देखिए पौधों को भी पानी लग गया अच्छी तरह। तो हम लोग बाहर चलकर थोड़ा सा देखते हैं कि क्या हम लोग विलेज में रहते हैं। तो जब अभी हल्की हल्की बारिश हो रही है, जब मूसलाधार बारिश हो रही थी तब मैं स्कूल में थी। तो हम लोग जाते जाते ना, हमें यहाँ से थोड़ा सा करीब पड़ता है, इसलिए मैं वहाँ पर शहर में रहती हूँ। स्कूल तो करीब पड़ता है, यहाँ पर करीब पड़ता है शहर, इसलिए मैं शहर में जाती हूँ। और गाइस ये अब मैं आपको दिखाती हूँ। 10 मिनट में हम लोग इस गांव से शहर चले जाते हैं, इसलिए हमें। और ये देखिए गाइस, ये देखिए ये हमारी काव। देखिए गाइस, ये सब भी फ्रेश हो गई हैं। ये देखिए आसपास सब कुछ फ्रेश है। सामने ये देखिए गाइस, और गाइस ये देखिए सारी हैंड्स वगैरह भी यहाँ पर फ्रेश ही हैं। तो गाइस अब मैं आपको दिखाती हूँ। वहाँ पर आगे भी बहुत ज़्यादा हैं हैंड्स, क्योंकि हमारी होती हैं ये ज़्यादा हैं थोड़ी सी हमारी। मैं आपको दिखाती हूँ आगे जाकर। ये देखिए वो कुछ गेट के अंदर भी जा रही हैं हमारे घर में। गाइस तो अब मैं आपको अंदर का भी दिखा देती हूँ कि अंदर कितनी पानी इकट्ठा हुआ पड़ा है। बहुत ज़्यादा इकट्ठा हुआ है पानी हमारे भी घर में। जब मैंने आपको पहले भी बताया, मूसलाधार बारिश में हम लोग स्कूल में थे अपने, तो इसलिए अभी पहले भी बताया था हल्की हल्की बारिश हो तो रही है, लेकिन अभी सब कुछ हम लोग बाहर फिर सकते हैं। हल्की हल्की हो रही है, बिल्कुल ही हल्की, कि हम लोग अभी बाहर जा सकते हैं। तो ये देखिए ये सारे कितने फ्रेश नज़र आ रहे हैं। सारे प्लांट्स इतने फ्रेश नज़र आ रहे हैं। ये देखिए गाइस, ये देखिए मैं आपको दिखाती हूँ यहाँ पर किस किस किस्म के ट्री लगे हुए हैं। तो अभी मैं आपको सबसे पहले जो है ट्री उसका पोमीग्रेनेट का ट्री दिखाती हूँ। पोमीग्रेनेट का ट्री है। तो गाइस अब मैं आपको ग्रेप्स का ट्री दिखाती हूँ। ट्री नहीं, प्लांट है अभी छोटा सा। ये देखिए ये ग्रेप्स का है। इसके साथ वायर लगाकर ऊपर को किया है कि ये साथ क्लाइंब कर जाए। ये देखिए गाइस, ये माल्टा है। ये डिज़ाइन सा पौधा है, इसके ऊपर कोई फूल वगैरह नहीं लगते। मुझे उसका नाम नहीं पता, वरना आपको दिखाते हैं। ये आई थिंक ये उसका पौधा है, ये लेमन का पौधा है आई थिंक, मुझे पक्का नहीं पता। या फिर तो ये होने ऑरेंज का पौधा या लेमन का होना है। ये देखिए ये भी एक फूल पौधों वाला ही है। ये फूल पौधों वाले ये भी इतना होता नहीं है कि फ्लावर्स रखते हैं। ये भी बस ऐसी डिज़ाइनिंग वाला है। तो गाइस नेक्स्ट वीडियो के लिए अल्लाह हाफिज़।